All right, so now you refer question number 22. Question number 22, page number 5.44. Question number 22, page number 5.44. An engineering company is engaged in producing 4 products through operation at welding and pressing department. Product W1 and W2 are produced by welder in the welding department, whereas product P1 and P2 produced by press operator in the pressing department. Due to the specific skill requirements, the welder and press operator can only work in their department. Now, there are 4 products W1, W2, P1, P2, hours required per unit, selling price per unit. Hours required per unit is 4, 4, 5 and 2. Selling price per unit is 48, 50, 77 and 69. Direct material cost per unit 18, 22, 32 and 44. Then direct hourly rate labor ka 4, 4, 4, 4. Variable overhead rate per hour per unit is 2233. The company incur 50,000 rupees per annum towards the fixed cost. The maximum available hours is 20,000 and 16,000 for welding and pressing department respectively. The demands keep fluctuating, but the minimum demand which are to be met as per the management decision 2000 of W1, 2500 W2. 1800 of P1 and 2200 of P2. The production manager suggests that the welder and press operator can be trained to perform both welding and pressing job so that excess demand of any of the product can be met. This decision is going to increase the burden of fixed overhead by 5000 rupees. Prepare a profitability statement for the optimum product mix and recommend with reason and appropriate working whether it is advisable to train the welder and press operator as suggested by production manager. Production manager क्या बोल रहा है कि right now there are 2 department, एक आपका welding है और एक आपका pressing है. तो welding वाला खाली welding में काम कर सकता है, pressing वाला खाली pressing में काम कर सकता है. But if you incur 5000 rupees, then कोई भी कहीं पे भी जा सकता है. दूसरा, इसमें जो कमिटमेंट है दैट इज ए मिनिमम यूनिट्स, कि मिनिमम यूनिट्स आपको उतनी बना के देनी है, उसके बाद अगर आपका जो भी बचता है तो आप रैंक के हिसाब से जा सकते हो, लेकिन मिनिमम यूनिट्स तो आपको बना के देनी पड़ेगी. आपको ये देखना है कि भाई मेरा प्रेजेंट प्रॉफिट क्या है और मेरा प्रपोज प्रॉफिट क्या है. अगर मेरा प्रपोज प्रॉफिट बढ़ रहा है तो मैं जाऊँगा, नहीं बढ़ रहा है तो नहीं जाऊँगा. स्टेप्स आपके सेम रहेंगे. राइट नाउ आपको वेल्डिंग और प्रेसिंग में अलग अलग रैंक देना है, लेकिन जैसे ही आपका अगर ट्रेंड हो जाता है वर्कर, तो फिर साथ में कंबाइन आवर्स हो जाएंगे और ओवरऑल बेसिस पे हम लोग रैंक दे सकते हैं. सही है सोनो फ्रेंड? ओके, तो पहला आप आ जाइए फ्रेंड. सबसे पहले सेम स्टेप नंबर 1, statement showing contribution per unit, per hour and rank. Welding, pressing. W1, W2, P1 and P2. Selling price per unit 48. 50,
77.69. Direct material per unit $18.22, $18.22, $32, and $44. डायरेक्ट लेबर पर यूनिट, अब इसमें जरा ध्यान रखना, आर्स इंटू रेट आएगा। एग्जाम हॉल में आपको ये दिखेगा पर यूनिट, और एग्जाम हॉल से वैसे ही बाहर निकलेंगे तो आपको मिलेगा पर आवर, लगेगा पर आवर। देखो आर्स रिक्वायर्ड है 4452, फोर फाइव टू, एंड रेट पर आ रहे रुपीज 4। इट मीन्स 8 रुपीज 20 रुपीज 16 रुपीज 16 रुपीज। वेरिएबल ओवरहेड 2233 2 2 3 10 3, ये अपना आ जाएगा कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट 48 minus 18 minus 16 minus 2 12, 50 minus 22 minus 16 minus 2 10, 77 minus 32 minus 20 minus 3 is 22, 69 minus 44 minus 8 minus 3 40, divided by contribution per unit divided by hours. Hours is 4452. तो आपका आ जाएगा contribution per hour 3, 2.5, 4.47. Rank for production 1, 2, 1, 2. Yes, because right now we are going before training. This is before training. Training से पहले हमारा ये position है. Before training we are going. Before training. At present हमारा ये है. At present हम लोग का ऐसा हो रहा है. और after training then we can go कैसे भी करके ना. फिर कोई problem नहीं. आफ्टर ट्रेनिंग हम कैसे भी जा सकते हैं, बराबर। देन यू गो स्टेप नंबर टू, स्टेटमेंट शोइंग production plan. Hours available, products, units, hours per unit, total
balance hours. Total hours available 16,000 in welding department. हमारा फर्स्ट रैंक क्या आ रहा है? W1 then W2. तो पहले W1 बनाएंगे, फिर W2 बनाएंगे, और अगर बैलेंस बचा तो W1, क्योंकि मिनिमम कमिटमेंट हमको पूरा करना है. द डिमांड कीप ऑन फ्लक्चुएटिंग बट द मिनिमम डिमांड विच आर टू बी मेट एज पर द मैनेजमेंट डिसीजन 2000 यूनिट्स ऑफ W1 2500 यूनिट्स ऑफ W2. अब W1 को बनाने में 4 आवर्स लगते हैं और इसको बनाने में 4 आवर्स. इट मींस 8000 10000 16000 माइनस 8000 इज 2000 सॉरी वेल्डिंग में 20,000 आवर्स अवेलेबल है. वेल्डिंग में 20,000 सो 20,000 माइनस 8000 12000 2500 this is 10000 balance 2000 500 units and 4 hours. Now you go to pressing department and 16,000 hours. पहले P2, P1 and then P2. क्योंकि rank अपना क्या आ रहा है? P1 second आ रहा है, P2 first आ रहा है. P2 का क्या है? 2,200 units. मिनिमम एंड 1800 यूनिट्स मिनिमम. एक P2 को बनाने में 2 आवर्स और एक P1 को बनाने में 9,400 11600 9000 2600 2600 2600 2 1300. सही है सुनो, दिस इज योर विदाउट ट्रेनिंग मींस विदाउट एट प्रेजेंट है ये आपका ना, एट प्रेजेंट स्टेटमेंट शोइंग प्रोडक्शन प्लान प्रेजेंट. ये आपका प्रेजेंट प्रोडक्शन प्लान है, दिस इज प्रेजेंट. एंड दूसरा आपका बनेगा आफ्टर ट्रेनिंग, दूसरा आपका बनेगा आफ्टर ट्रेनिंग. अब इसका अपन निकाल लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस. तो W1 की यूनिट्स बन जाएंगी 2500, W2 की 2500, P2 की 2200 प्लस 1300 और P1 की 1800. सही आंसर. स्टेप नंबर 3,
स्टेप नंबर थ्री, स्टेटमेंट शोइंग प्रेजेंट प्रॉफिट एंड लॉस, प्रोडक्ट्स, यूनिट्स, कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट, टोटल कॉन्ट्रीब्यूशन, डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू, पी वन, पी टू। यूनिट्स डब्ल्यू वन का 2500, डब्ल्यू टू का 2500, पी वन का 1800, 1800 एंड 22 प्लस 13 इज 3500। सही है सुनो, देन कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट 12, 10, 22 and 14 less 6 cost, profit and loss. This is at present. It means 2500 into 12, 30,000. 2500 into 10, 25,000. 1800 into 22, 39,600. 3500 into 14, 49. 30,000, 25, 39,600. 143,600 minus fixed cost 50,000, ये आपका 93 एंड एट प्रेजेंट आपका जो प्रॉफिट हो रहा है, एट प्रेजेंट जो आपका प्रॉफिट हो रहा है दैट इज ए 93,600। एट प्रेजेंट जो आपका प्रॉफिट हो रहा है वो कितना हो रहा है, 93,600। अब ये बोल रहा है कि अगर आप 50,000 रुपीस खर्चा करते हो, राइट, द प्रोडक्शन मैनेजर सजेस्ट दैट द वेल्डर एंड प्रेस ऑपरेटर कैन बी ट्रेंड। अगर 50,000 आप खर्चा करोगे तो वो ट्रेंड हो सकते हैं, परफॉर्म बोथ वेल्डिंग एंड प्रेसिंग जॉब सो दैट द एक्सेस डिमांड ऑफ एनी ऑफ द प्रोडक्ट कैन बी मेट। दिस डिसीजन इज गोइंग टू इंक्रीज द बर्डन ऑफ फिक्स्ड कॉस्ट बाई रुपीज 5,000। अगर आप 5,000 रुपीज खर्चा करते हो, अगर आप 5,000 रुपीज खर्चा करते हो तो आपका क्या होगा, देन कोई भी वेल्डिंग वाला प्रेसिंग में जा सकता है, प्रेसिंग वाला वेल्डिंग में जा सकता है, ठीक है। इसका मतलब आपको सबसे पहले निकालना पड़ेगा कि आपको ये खर्चा करना चाहिए या आपको ये खर्चा नहीं करना चाहिए। देन गो टू स्टेप नंबर फोर, स्टेप नंबर फोर, दिस इज स्टेटमेंट शोइंग रिवाइज्ड रैंक, डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू, पी वन, पी टू, contribution per hour. What was your contribution per hour is 3,
2.5, 4.4 and 7. तो रैंक हो जाएगा 1, 2, 3 and 4. आपका कंट्रीब्यूशन पर आर क्या था फ्रेंड्स, बोलो. देखो कंट्रीब्यूशन पर आर आपका क्या था, 3, 2.5, 4.4, 7. तो पहला फर्स्ट ये, सेकंड ये, थर्ड ये, फोर्थ ये, क्योंकि ट्रेनिंग के बाद वाला ये, दिस इज आफ्टर ट्रेनिंग है, आफ्टर आफ्टर ट्रेनिंग. देन स्टेटमेंट शोइंग प्रोडक्शन प्लान. दिस इज आफ्टर ट्रेनिंग. Hours available, products, units, hours per unit, total balance hours. Hours हो जाएंगे 20,000, वेल्डिंग 16,000, प्रेसिंग और मिलके हो जाएंगे 36,000. ओके, फर्स्ट यू प्रोड्यूस. अब आप देख लीजिए आपको प्रोड्यूस कैसे करना है. मिनिमम W1 देना है, मिनिमम W2, P1, P2 और अगर बैलेंस बचेगा तो P2. मिनिमम तो पूरा करना ही है, W1, W2. ओके, W1, W2 मिनिमम लेके जो बैलेंस बचेगा वो देख लेते हैं. ठीक है फ्रेंड्स, इट मींस मिनिमम आपका आ रहा है W1 2000 यूनिट्स, 2500 यूनिट्स, 1800 यूनिट्स, 2200 यूनिट्स. अब आप देख लीजिए W1 के आर्स 4, 4, 5 and 2. इट मीन्स दिस इज 8,000 आर्स, सो 36 - 8 = 28. 10,000 balance 18, 9,000 balance 9,000, 4,400 - 9,000 - 4,600, P2, 2 and 23. सही है सुनो. परफेक्टली क्लियर होगा, ये आपको क्लियर हुआ कि बोलो. देन अब प्रॉफिट ले लीजिए करके ना, स्टेप नंबर 5. ओके, इट मींस स्टेप नंबर 5 स्टेटमेंट
statement showing analysis of profit and loss. Products, units, contribution per unit, total contribution. Products W1, W2, P1, P2. W1 की units 2000, W2 2500, P1 1800 और P2 की हो जाएंगे 2200 प्लस 2300 4500 इनटू कंट्रीब्यूशन पर यूनिट योर 12, 10, 22 and 14 निकाला था ना 12, 10, 22 and 14 it means 2000 into 12 24000 2500 into 10 25000 1800 into 22 39600 4500 into 14 24000 plus 25000 plus 39600 plus 63 is 151600 less 6 cost. पहले आपका 50 था और 5 से और बढ़ा देंगे is 55 96 600. This is your proposed profit and loss. As per the proposed plan has increased with the comparison present plan, hence we should accept the proposal. पहले अपना profit कितना हो रहा था? पहले अपना profit आ रहा था 93600 और अब आपका profit आ रहा है 96600. It means आपका profit कितने से बढ़ गया? 3000 से. पहले आपका क्या आ रहा था? 96600 है अभी. पहले आपका आ रहा था 93600. तो प्रॉफिट कितने से बढ़ गया? 3000 से. वी शुड एक्सेप्ट द प्रपोजल. सही है, सुनो, हमें प्रपोजल एक्सेप्ट करना चाहिए. परफेक्टली क्लियर हूं? नॉट एग्जैक्टली सिमिलर नेचर का है यही मिनिमम रिक्वायरमेंट के लिए. यू जस्ट रिफर योर क्वेश्चन नंबर 23 एग्जैक्टली सेम है. इसके लिए यू कैन ट्राई इन होमवर्क पेज नंबर 5.46. सेम फॉर्मेट में मैंने क्वेश्चन को सॉल्व किया है. टमाटोज पोटैटोज का काफी आया हुआ क्वेश्चन है. ओके, तो ये जरा आप देख लीजिए. सही है, सुनो, इज दिस क्लियर ऑन ऑल? पोटैटोज टमाटोज का क्वेश्चन नंबर 23 है, वो जरा आप प्लीज होमवर्क में आप जरा देख सकते हैं. सही है, सुनो, क्वेश्चन नंबर 23 पेज नंबर 5.46. ओके, अब आपको डिसीजन लेना है फ्रेंड्स कि हमें एक्सपोर्ट करना चाहिए या नहीं. वेदर टू एक्सपोर्ट और नॉट. वेदर टू एक्सपोर्ट और नॉट.
आगे चल के आपको जो थर्ड पार्ट है रिलेवेंट कॉस्टिंग उसमें मैं डिटेल में बताऊंगा। लेकिन इफ यू आर इन एग्जिस्टिंग बिजनेस, अगर आप एग्जिस्टिंग बिजनेस में है तो आपका जो फिक्स कॉस्ट है वो टोटली क्या हो जाता है, इरिलेवेंट। इफ यू आर इन एग्जिस्टिंग बिजनेस देन आपका जो भी फिक्स कॉस्ट रहता है दैट इज टोटली इरिलेवेंट हो जाता है, चाहे आप प्रोडक्ट करो या मत करो। जैसे सपोज अगर मेरा 50 स्टूडेंट का क्लास है, 30 स्टूडेंट उसने एडमिशन ले चुके बराबर, अभी 20 की जगह खाली है, ओके मैंने बैच स्टार्ट कर दिया, अब कोई नया स्टूडेंट आके इसमें एडमिशन लेता है तो मेरा फिक्स कॉस्ट क्या हो जाएगा, माई फिक्स कॉस्ट इज टोटली इरिलेवेंट, वो आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, जस्ट यू रिफर योर क्वेश्चन नंबर 24 पेज नंबर 5.49, क्वेश्चन नंबर 24 पेज नंबर 5.49, क्वेश्चन नंबर 24 पेज नंबर 5.49। ए फॉर्म गिव्स द फॉलोइंग डाटा, सेलिंग प्राइस 6, फिक्स एक्सपेंस 15,000, टोटल कॉस्ट 5, मार्जिनल कॉस्ट 4, लोकल सेल्स 15,000, कैपेसिटी ऑफ द प्लांट इज 20,000, एक्सपोर्ट ऑर्डर 3,000 एट द रेट ऑफ 4.5, एडवाइस वेदर टू एक्सेप्ट द एक्सपोर्ट ऑर्डर और नॉट। देखो आपका मार्जिनल कॉस्ट, मैंने आपको क्या बताया था, योर मार्जिनल कॉस्ट एंड योर वेरिएबल कॉस्ट इज वन ऑफ द सेम। आपका जो मार्जिनल कॉस्ट है और जो आपका वेरिएबल कॉस्ट है वो हमेशा क्या रहेगा, सेम। आपका बनाने का कॉस्ट आ रहा है 4 और फिक्स कॉस्ट आपका इरिलेवेंट है, क्योंकि आप ये ऑर्डर लो या मत लो आपको लगने वाला है, और आपका मार्जिनल कॉस्ट है 4 तो हमको ऑर्डर लेना चाहिए क्योंकि 4.5। अब मैं इसको डिफरेंशियल और इंक्रीमेंटल से भी आपको करा देता हूं, ओके। तो पहला आप आ जाइए फ्रेंड्स, दिस इज स्टेटमेंट शोइंग एनालिसिस ऑफ प्रपोजल, स्टेटमेंट शोइंग एनालिसिस ऑफ प्रपोजल नोट नंबर 1 फिक्स्ड कॉस्ट इज नॉट रेलेवेंट, ओके देन आपका एक्सपोर्ट सेल्स है 3,000 यूनिट्स इंटू 4.5 इज 13,500 लेस मार्जिनल कॉस्ट 3,000 इंटू 4 इज 12,000, आपका कॉन्ट्रीब्यूशन हो जाएगा 1,500, इंक्रीमेंटल कॉन्ट्रीब्यूशन आपका 1,500, डिसीजन इज एक्सपोर्ट। अभी कभी कभी बिजनेसमैन होता है बोलता है सर कुछ समझा नहीं, आपने क्यों नहीं लिया फिक्स कॉस्ट को, आप मुझे बताइए व्हाई यू आर नॉट टेकिंग द फिक्स कॉस्ट। या कभी कभी एग्जाम में भी आपको बोल सकता है कि सॉल्व द प्रॉब्लम बाय डिफरेंशियल मेथड या इंक्रीमेंटल कॉस्ट कॉन्सेप्ट, तो सेम सम को मैं आपको वैसे भी करा देता हूँ, डिफरेंशियल मेथड से कैसे होगा या इंक्रीमेंटल कॉस्ट कॉन्सेप्ट से कैसे होगा, ओके अब आप आ जाइए, दिस इज ऑप्शन 2 स्टेटमेंट शोइंग एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस।
present, proposed, incremental और differential. अब हम उसको कैसे समझाएंगे कस्टमर को? देखो, एट प्रेजेंट आपका सेल कितना था, आप कितने यूनिट्स बेच रहे थे? 15,000 एट द रेट ऑफ 6, इट मींस 90,000. अब आप कितने यूनिट बेचोगे? 15,000 इंटू 6 प्लस 3,000 इंटू 4, इट मींस 12,000 प्लस 90,000, सॉरी 3,000 इंटू 4.5, नॉट 4, 4.5, 3,000 इंटू 4.5 प्लस 90,000 इज 1,03,500, माइनस 90,000 इज 13,500, लेस मार्जिनल कॉस्ट 15,000 इंटू 4, 60,000, एंड 18,000 इंटू 4, 72,000, एंड 12,000 फिक्स्ड कॉस्ट. पहले भी आपको 15 लग रहा था और अभी भी आपको क्या लगेगा? 15 लग रहा है, तो डिफरेंशियल कॉस्ट आपका क्या आएगा? तो आपका इंक्रीमेंटल प्रॉफिट एंड लॉस 90 माइनस 60 माइनस 15 इज 15. 1,03,500 माइनस 72 माइनस 15, 16,500, एंड प्रॉफिट आपका 1,000. पहले भी आपको कितना आ रहा था? 1,500. अब आपको क्लियर हुआ कि फिक्स कॉस्ट आपको पहले भी 15 लग रहा था, अभी भी 15. इसका मतलब नए ऑर्डर की वजह से आपको, और मैं आपको डिटेल में कराऊंगा पार्ट 3 में, वो प्योरली आपका एक्सक्लूसिवली आपका रिलेवेंट कॉस्टिंग के ऊपर ही है वो पूरा की पूरा. सही है, सुनो, ये आपका इंक्रीमेंटल प्रॉफिट आपका हो जाएगा. पहले 15 था, अब 16,500 आपका इंक्रीमेंटल प्रॉफिट हो जाएगा. आपका प्रॉफिट है वो कितने से बढ़ जाएगा? आपका प्रॉफिट बढ़ जाएगा फ्रॉम 1,500. डेफिनेटली हम लोग को एक्सपोर्ट करना चाहिए. अब आ जाइए फ्रेंड्स, आप दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 25 एंड पेज नंबर 5.50. क्वेश्चन नंबर 25, पेज नंबर 5.50. कैपेसिटी 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000. यूनिट कॉस्ट 80, 75, 74, 72, 71. यूनिट सेलिंग प्राइस 100, 97, 95. द फर्म इज ऑपरेटिंग एट 8,000 यूनिट कैपेसिटी एंड हैज रिसीव्ड एन ऑर्डर ऑफ 2,000 यूनिट्स फ्रॉम एन एक्सपोर्ट मार्केट एट द रेट ऑफ 70. एडवाइज द फर्म एज टू वेदर द एक्सपोर्ट ऑर्डर शुड बी एक्सेप्टेड और नॉट. हमें एक्सपोर्ट ऑर्डर को एक्सेप्ट करना चाहिए या? देखो, एट प्रेजेंट हम लोग काम कर रहे हैं 8,000 पे, तो हमारा कॉस्ट आ रहा था 74. अगर हम 10,000 पे काम करेंगे तो ओवरऑल आएगा 71, और 2,000 का हमें इंक्रीमेंटल सेल्स वैल्यू मिल जाएगा 70. इट मीन्स दिस इज योर statement showing analysis of proposal, right? This is export incremental sales. कितने में सेल हो रहा है? 2,000 यूनिट्स इंटू 70 इज रुपीज 1,40,000. देन इंक्रीमेंटल कॉस्ट 10,000 इंटू 71, 7,10,000,
और पहले हो रहा था 8000 इंटू 74 592, 710 माइनस 592 118000, 1,18,000, तो आपका इंक्रीमेंटल प्रॉफिट हो जाएगा 140 माइनस 118 इज 22,000, आपका इंक्रीमेंटल प्रॉफिट हो जाएगा। पहले हमारा जो सेल हो रहा था वो 8000 हो रहा था और 8000 पे हमारा कॉस्ट था ये, अब 2000 का एडिशनल ऑर्डर मिलेगा तो 10,000 ओवरऑल कॉस्ट क्या हो जाएगा 710, ये आपका टोटल। और एक्सपोर्ट से हमें सेल्स वैल्यू मिलेगा 140 एंड दैट्स व्हाई देयर इज ए इंक्रीमेंटल प्रॉफिट ऑफ रुपीज 22,000, इंक्रीमेंटल प्रॉफिट ऑफ रुपीज 22,000, सही है सुनो फ्रेंड्स। अब इसी के साथ फ्रेंड्स आप ले लीजिए वन लिमिटिंग फैक्टर का क्वेश्चन, इसी के साथ आप ले लीजिए। एक्सपोर्ट में ही आपको अगर लिमिटिंग फैक्टर का क्वेश्चन है तो हम कैसे करेंगे वो आप जरा देख लीजिए, राइट। क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 26 एंड पेज नंबर 5.50, क्वेश्चन नंबर 26 पेज नंबर 5.50, विनायक लिमिटेड ऑपरेटिंग एट 75% लेवल ऑफ एक्टिविटी प्रोड्यूसर्स एंड सेल्स टू प्रोडक्ट्स ए एंड बी, द कॉस्ट शीट ऑफ दीज टू प्रोडक्ट्स आर एज अंडर, प्रोडक्ट ए एंड बी यूनिट सोल्ड 600 400, डायरेक्ट मटेरियल का कॉस्ट, डायरेक्ट लेबर, फैक्ट्री ओवरहेड, सेलिंग एंड एडमिन, टोटल कॉस्ट, सेलिंग प्राइस। फैक्ट्री ओवरहेड आर एब्जॉर्ब्ड ऑन द बेसिस ऑफ मशीन आवर्स विच इज द लिमिटिंग और की फैक्टर, द मशीन आवर रेट इज 2 rupees पर आवर, द कंपनी रिसीव्स एन ऑफर फ्रॉम कनाडा फॉर परचेज ऑफ प्रोडक्ट ए एट ए प्राइस ऑफ 17.5 पर यूनिट, ऑल्टरनेटिवली द कंपनी हैज अनदर ऑफर फ्रॉम मिडिल ईस्ट फॉर द परचेज ऑफ प्रोडक्ट बी एट ए प्राइस ऑफ 15.5, इन बोथ द केसेज स्पेशल पैकिंग चार्जेज of 50 paise per unit has to be borne by the company. The company can accept either of the two export orders and in either case the company can supply such quantities as may be possible to be produced by utilizing the balance of 25% of its capacity. You are required to prepare a statement showing the economics of two export proposals giving your recommendation as to whether proposal should be accepted and statement showing the overall profitability of the company after incorporating the export proposals recommended by you. See, Vinayak Limited operating at 75% level of activity. Hamari hamesha capacity kya rehti hai? 100%. At present we are working at 75, then balance capacity is 25%. 25 में आपको डिसीजन लेना है whether to export or not, और export then A or B. हमारा capacity 100% है, working 75%, okay? Balance हमारे पास 25 है और 25 में डिसीजन लेना है कि हमें करना चाहिए या एक्सपोर्ट नहीं करना चाहिए। अच्छा, लिमिटिंग फैक्टर हमको दे रखा है आर्स पर यूनिट, ओके, विच इज 2 rupees पर आर। इट मींस योर सबसे पहला पॉइंट आ जाएगा फिक्स्ड कॉस्ट इज नॉट रेलेवेंट, क्योंकि presently you are in existing business, presently you are working at 75% capacity, 75 पे काम करो या 100 पे काम करो आपको fixed cost उतना ही लगेगा, fixed cost is remain same but up to 100% capacity, fixed cost is remain same but up to 100% capacity, ये 25 के लिए आपको additional करके fixed cost नहीं लगेगा, एडिशनल करके फिक्स कॉस्ट नहीं लगेगा, ओके। देन सेकंड,
hours per unit. It means factory overhead divided by 2. उसने fixed factory overhead नहीं बोला है, उसने क्या बोला है? Factory overhead. देखो जरा underline करो. Factory overhead page number 5.51 पर देखो. Factory overheads are absorbed on the basis of machine hours, which is the limiting key factor. Factory overhead, not the fixed factory overhead. Factory overhead हमको दे रखा है in case of A 5/2, it means 2.5 hours per unit. In case of B 3/2, 1.5 hours and per unit. 1.5 hours per unit. Say yes or no, friends. Perfectly clear. अब आपसे पूछा क्या गया है? देखो जरा first. स्टेटमेंट शोइंग द इकोनॉमिक ऑफ टू एक्सपोर्ट प्रपोजल्स गिविंग योर रिकमेंडेशन एज टू विच प्रपोजल शुड बी एक्सेप्टेड. हमें ए लेना चाहिए, बी लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए. इसका मतलब फिक्स कॉस्ट तो आपको लगने वाला है. फिक्स कॉस्ट नए प्रपोजल की वजह से, एक्सपोर्ट ऑर्डर की वजह से, एक्सपोर्ट ऑर्डर की वजह से फिक्स कॉस्ट आपको लगेगा नहीं. आपको ओनली क्या लेना है? वेरिएबल कॉस्ट. कैसे करेंगे फ्रेंड्स? इट मीन्स योर आंसर नंबर वन फ्रेंड्स, आपका आंसर नंबर वन ले लीजिए. दिस इज स्टेप नंबर वन. पेज नंबर 5.52 आप रेफर कर सकते हैं. स्टेटमेंट शोइंग कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट पर आवर एंड रैंक. प्रोडक्ट ए एंड बी. सेलिंग प्राइस पर यूनिट कौन सा? जो हम लोग एक्सपोर्ट करने वाले हैं उसका सेलिंग प्राइस अपने को दे रखा है. फ्रेंड्स देखो जरा पेज नंबर 5.51 पे. द कंपनी रिसीव एन ऑर्डर फ्रॉम कनाडा फॉर परचेज ऑफ द प्रोडक्ट ए एट ए प्राइस ऑफ 17.5 और मिडिल ईस्ट से अपने को बी के लिए मिला है 15.5 एंड दोनों केस में दे दीजिए स्पेशल पैकिंग ऑफ 50 पैसे पर यूनिट. स्पेशल पैकिंग ऑफ 50 पैसे पर यूनिट, ठीक है? स्पेशल पैकिंग ऑफ 50 पैसे पर यूनिट माइनस ऑल वेरिएबल कॉस्ट. सबसे पहले डायरेक्ट मटेरियल 2 रुपीज, 4 रुपीज, डायरेक्ट लेबर 4 रुपीज, 4 रुपीज, फैक्ट्री ओवरहेड बट ओनली वेरिएबल. 5 का 40% फिक्स्ड है, 60% वेरिएबल हो जाएगा. 3 रुपीज, 3 का 60% वेरिएबल 1 रुपीज 80 पैसे. सेलिंग एंड एडमिन 8 का 50% फोर एंड
पाइप का 50% 2.5 देन कंट्रीब्यूशन पर यूनिट 17.5 माइनस 0.24 माइनस 3 माइनस 4 इज 4 रुपीस पर यूनिट एंड 15.5 or 1.8 2.5 is 2.7. We cannot take a decision on the basis of this because R's is a limiting factor. So divided by R's per unit is divided by 2.5 divided by 1.5 contribution per hour, 4 divided by 2.5, 1.6, 2.7 divided by 1.5, 1.8. We should export and B. क्या आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स? वी शुड एक्सपोर्ट, मैंने लिखा भी है एक्सपोर्ट, और किसको एक्सपोर्ट करना चाहिए? बी को. 5.52 पेज पे आप देख लीजिए, मैंने उसमें लिखा भी है हमको एक्सपोर्ट करना चाहिए, और किसको एक्सपोर्ट करना चाहिए? बी को. पहला, दिस इज योर आंसर नंबर, दिस इज योर आंसर नंबर वन. आंसर नंबर वन, स्टेटमेंट शोइंग द इकोनॉमिक्स ऑफ टू एक्सपोर्ट प्रपोजल्स गिविंग योर रिकमेंडेशंस एज टू विच प्रपोजल शुड बी एक्सेप्टेड. वी शुड एक्सेप्ट बी बिकॉज बी इज गिविंग यू द हाइजेस्ट कॉन्ट्रीब्यूशन पर आवर. बी इज गिविंग यू द हाइजेस्ट कॉन्ट्रीब्यूशन पर आवर. बी इज गिविंग यू द हाइजेस्ट कॉन्ट्रीब्यूशन पर आवर. सेकेंड में क्या बोल रहा है? स्टेटमेंट शोइंग द ओवरऑल प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ द कंपनी After incorporating the export proposals recommended by you. अब हम क्या recommend कर रहे हैं कि B को, तो B को incorporate करने के बाद statement showing overall profitability आपको बताना है of the company after incorporating the export proposals recommended by you. It means this is your answer number. This is your answer number two. Statement showing analysis of profit and loss. A products, units, contribution per unit, total contribution. Okay, क्या क्या करेंगे? It means A है, B है, और B एक्सपोर्ट है. कॉन्ट्रीब्यूशन से मल्टीप्लाई कर देंगे, टोटल कॉन्ट्रीब्यूशन आएगा यहाँ पे, फिक्स्ड कॉस्ट आएगा, ये आपका हो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस. ये आपका हो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस. अब ए के एट प्रेजेंट हम लोग कितने यूनिट सेल कर रहे हैं? ए का एट प्रेजेंट हम लोग 600 यूनिट्स ऑफ ए एंड 400 यूनिट्स ऑफ बी. 600 ऑफ ए, 400 ऑफ बी. और इसके लिए यू प्रिपेयर नॉट ए. ओके,
ये कंट्रीब्यूशन के लिए क्यू प्रिपेयर नोट बी, कंट्रीब्यूशन के लिए नोट बी और फिक्स कॉस्ट के लिए नोट सी। सही है सर। नाउ पहला नोट नंबर ए, एक्सपोर्ट यूनिट्स। आपके पास क्या क्या था फ्रेंड्स? इट मींस प्रोडक्ट्स ए बी, आप कितने यूनिट्स बना रहे थे? यूनिट्स 600 ऑफ ए, 400 ऑफ बी। आपके पास आर्स क्या लग रहे थे पर यूनिट को बनाने में? आर्स पर यूनिट विल बी 2.5 आपके टोटल आर्स से 1500, 600, 2100 विच इज 75 आपका हो जाएगा 700, क्योंकि बैलेंस 75 पे तो एट प्रेजेंट यू आर वर्किंग ना, तो आपके पास बैलेंस कितना बचा है इससे 25, तो आपके पास बैलेंस आर्स कितने हो गए? ये आपके हो गए बैलेंस आर्स 700। अब उसमें बी के कितने यूनिट्स बन सकते हैं? डिवाइडेड बाय 1.5, 700 डिवाइडेड बाय 1.5 466.67 से 466 यूनिट्स हम लोग बना सकते हैं। कितनी यूनिट्स बनाएंगे हम लोग? 466 आपकी एक्सपोर्ट यूनिट हो जाएंगी, 466। अब एक्सपोर्ट यूनिट पे आपको कंट्रीब्यूशन कितना था? 2 रुपीज 70 पैसे, बी के ऊपर 2.7। इट मींस 466 इंटू 2.7 इज 1258.2। सही है सुनो। ओके, अब आपको चाहिए बी, नोट नंबर बी, ए और बी का कंट्रीब्यूशन। दिस इज नोट नंबर बी। ओके, नोट नंबर बी, इट मींस स्टेटमेंट शोइंग कंट्रीब्यूशन पर यूनिट, स्टेटमेंट शोइंग कंट्रीब्यूशन पर यूनिट ए एंड बी। व्हाट वाज़ द सेलिंग प्राइस ऑफ ए एंड बी? सेलिंग प्राइस 23, सेलिंग प्राइस 19, वेरिएबल प्राइस डायरेक्ट मटेरियल 2 and 4, डायरेक्ट लेबर 4 and 4, फैक्ट्री ओवरहेड वेरिएबल 3, 1.8, सेलिंग एंड एडमिन वेरिएबल 4 and 2.5। आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? कंट्रीब्यूशन पर यूनिट, इट मींस ₹23 - 2 - 4 - 3 - 4 is ₹10 and 19 - 4 - 4 1.8 - 2.5 is 6.7 contribution per unit।
6000 plus 2680 plus 1258.2 9938.2 minus fixed cost. And then you go note number C. Your fixed cost. Note number C is your fixed cost. कैसे निकालेंगे फ्रेंड्स फिक्स कॉस्ट ए बी एंड टोटल. पहला फैक्ट्री ओवरहेड सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड. ओके क्या बोल रहे हैं फैक्ट्री ओवरहेड आपका था 5 × 40% × 600 units. देन सेलिंग ओवरहेड 8 × 50% × 600 units. Then 3 × 40% × 400 units, and then 5 × 50%.5 × 40% × 600 is 1200. 3 × 40% × 400 is 480 plus 1200 1680. 8 × 50% × 600 is 2400. And 5 × 50% × 400 is 1000. 2400 plus 1000. 3400 plus 1680. 5080. ये मतलब आपका इनकॉर्पोरेशन करने के बाद, आपका इनकॉर्पोरेट करने के बाद आपको ये आ रहा है करके ना, आपको इनकॉर्पोरेट करने के बाद आपका ये आ रहा है. ओके तो ये आपके जो डीकेसी प्लस बुक है, पहले मैं आपको पूरे बेसिक्स और जो डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज के जो क्वेश्चंस हैं वो आपको मैं करा दे रहा हूँ, और उसके बाद फिर अपन जो मॉड्यूल के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो अपन कर लेंगे करके ना. तो फ्रेंड्स आपका काम हो जाएगा. इज दिस क्लियर ऑर नॉट? पहले अपन ने क्या देखा फ्रेंड्स ये क्वेश्चन के अंदर, पहले अपन ने यही देखा कि अपन एट प्रेजेंट वी आर वर्किंग एट 75% कैपेसिटी. एट प्रेजेंट वी आर वर्किंग एट 75, हमारी कैपेसिटी तो 20, तो 25 जो रिमेनिंग है. मेरी क्लास में 75 बच्चे पढ़ रहे हैं, 100 बच्चे की, अब कोई नया एडमिशन हो रहा है तो मुझे क्या लगेगा? ओनली वेरिएबल कॉस्ट.
फिर अपन ने देखा कितने आर्स लगेंगे एक यूनिट को बनाने में, फिर अपन ने देखा कि व्हाट इज द एक्सपोर्ट प्राइस, व्हाट इज द स्पेशल पैकिंग, वेरिएबल कॉस्ट माइनस आर्स डिवाइड करके एक्सपोर्ट का डिसीजन लिया, फिर ए बी हमारा है ही, बी एक्सपोर्ट की कितनी यूनिट्स हम निकाल सकते हैं वो निकाल दिया, फिर कॉन्ट्रीब्यूशन ले लिया, फिर आपका फिक्स कॉस्ट ले लिया और आपका प्रॉफिट, प्रॉफिट से मार्क्स, मार्क्स से यू पास, पास से जॉब, जॉब से पैसे और पैसे से अच्छे दोस्त, इसके लिए स्टेटमेंट शोई सही है सुनो राइट। अब नेक्स्ट मैं आपको और इसके कॉम्प्लिकेटेड वेज बताता हूं करके कि अगर और कॉम्प्लिकेटेड वे क्या हो सकते हैं उसके। ओके थैंक यू।